हेलो अरे नहीं फ्री जाओ नीचे हो। हाँ वही कर रहा हूँ चलो। अरे रख नहीं नीचे दिमाग मत था। लुक सेंटर मुरा जी सेंटर सेंटर बोलता देव राज में सामने एक अभी यहाँ पे नहीं नहीं करी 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 लाइट अच्छा अभी सोलो सोलो कर लेती है राज भाई इधर राज सही है राज सही है यहाँ पे थैंक यू जी बताएगा ना मैम बोले ऐसे कुछ नहीं होने वाला जी सामने एकदम मैम यो जी वेट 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 It's been so amazing. We're very happy with the response. I think we've already hit 1 million+ views, and you guys have been showing a lot of love.
And yeah, I just want to know what you guys think. I'm more interested in knowing your response. Kaisa laga ninja people ek bar bata do. No, I had fun shooting it. I think Arvinder Khera, he was very clear what he wanted out of it, and we all were just following his vision. जो भी वो चाहते थे हम वो कर रहे थे और उनको दुनिया अच्छे से पता है. He knows के वो क्या चाहिए इस time हमारी audience को, तो वही करते हैं. मेरा तो first time था, so I didn't even know about this world. But I had fun. It's a good song. बहुत ही अच्छे से recreate किया है बी प्रागवजानी ने. So I had fun and working with Nora after, especially Kamariya जो स्त्री में हमने किया था. She's a lovely girl to work with. Yeah. I mean, that's what I was about to ask. You know, you've won all our hearts and films, and you know, this is a new thing that you're doing. So, you know, we saw many instances. You know, that Nora is like torturing you. So, what's up? How did it feel? What experience was that? And Nora is not at all like that. I mean, when she was doing it, of course, after the cut, we would, of course, laugh about it. But because she's been, ek to her dance, of course, she's so phenomenally talented in what she does. But of course, all those sequences, I was just playing this broody guy, was this intense guy. So I was doing what I do, which is acting. But Nora had to do dance plus acting. So I think the more responsibility was on her shoulders than me. So Nora, my next question is to you. You are literally like the queen of singles. You know, I mean, I have lost count. I think all of us have lost count on the number of videos you've done, and you know. Also lost count. Yeah. So you know, and it's all been chartbusters. It's trending everywhere. So what is it that you only get it right always? What is that secret? First of all, whatever singles I've done, if they've worked, then it's been a joint effort with the whole entire team, and also the response from the audience and the support and love from the fans. So I'm always grateful for that. But if most of my singles have been with Arvinder Khera. So I think it's his magic, his ability to put a whole story in just 3-4 minutes and make you feel like you're watching a mini film. I think that's something that's so cool, and I love that. And I love merging dance and acting together. I think it's so cool, and it pushes my boundaries and it allows me to express myself. But I've just been lucky. Yeah, if it was with Chhod Denge or Pachtaoge with Vicky or Achha Sila Diya with Rajkumar Rao, I think it's just a very interesting space to be in. Right, I think everyone is going to love it. Now we'll open the questions for the lovely media people. You all can ask your questions one by one. Mike. मेरा सवाल राजकुमार राव साहब से है. राव साहब, ये जो आपने रिमिक्स गाना किया है, पहली बात तो इसके लिए आपके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि इसका फिल्मांकन बहुत ही अच्छा किया गया है. और रिमिक्स ही क्यों सर? ये तो जिन्होंने बनाया आप उनसे पूछेंगे, मैं तो कंपोजर नहीं हूँ. और पर आई थिंक कुछ गाने ऐसे होते हैं जिनको आप रिक्रिएट कर सकते हैं. एक हमारी जो नई जनरेशन है जिन्होंने शायद ये हमने ऑफकोर्स हम सब ने ये गाना सुना है पहले, हम सब बड़े हुए हैं इन गानों पर एक नई जनरेशन है जिन्होंने ये सॉन्ग्स नहीं सुने हैं. सो आई थिंक फॉर देम टू इंट्रोड्यूस दिस काइंड ऑफ म्यूजिक टू देम, इट्स इंपॉर्टेंट टू समटाइम्स टू रिक्रिएट. हर गाना रिक्रिएट नहीं हो सकता है, कुछ क्लासिक्स है जिनको हमेशा अनटच रहने देना चाहिए. बट आई थिंक जब मैंने ये गाना सुना था फर्स्ट टाइम बी प्राक ने की आवाज़ में, कंपोजिशन में, और जैसे जानी ने लिखा, तो मुझे लगा था कि काफ़ी अच्छे से रिक्रिएट किया है. और जो कुछ चीज़ें ओरिजिनल सॉन्ग के लिए और कुछ चीज़ें उन्होंने अपनी डाली हैं, तो एक अच्छा ये फ्यूजन बनाया उन लोगों ने. सो आई एंजॉयड लिसनिंग टू इट. That's why I said yes to it. Saying that, of course, every song cannot be a recreation or a remake. But ऐसा होता भी नहीं है. बहुत सारे original गाने भी आते हैं. Hello, Nora. आप तो dancing queen हैं. आपने अपने सारे singles में अच्छे से dance किए. In fact, ये song में भी आपने अच्छे से dance किया है. And especially in the black dress. मुझे वो देखे Wednesday का vibes आ गया. So did you take any inspiration for or kaisa tha wo dance karna? It's funny you say that. As I was watching now, I made that connection because I'm binge watching Wednesday at the moment. No, because we shot this in June. So yeah, I mean, I think it's just a coincidence, must be what's in now. So mera question aap dono se hai. Aapne isme sad song kiya hai, तो रियल लाइफ में ऐसा कोई मोमेंट आया जब आपको वैसे किसी ने धोखा दिया हो?
किसी ने ऐसे गाड़ी में बैठा के फेंका तो नहीं है और ना ही ऐसी गाड़ियां थी जब बड़े हो रहे थे पर नहीं ऐसा आपको हम सबके जिंदगी में आया है, हम सबके दिल कभी ना कभी टूटे हैं या हमने तोड़े हैं, तो आई थिंक ये बहुत ही ह्यूमन इमोशन है जो हम सब कभी ना कभी फेस करते हैं, और वो जरूरी नहीं है कि एक रिलेशनशिप में हो कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के उसमें भी हो, अदरवाइज भी कई बार आपका दिल टूट जाता है, तो आई थिंक जो फीलिंग होती है जिस तरह से जो दर्द होता है दिल को वो सेम ही होता है, तो वो ऑफकोर्स मैंने कई बार महसूस किया है। अच्छा, एज ए एक्टर आपने सीरियस सॉन्ग किया है, बट पर्सनली आपको किस टाइप के सॉन्ग पसंद, रोमांटिक, सीरियस? मुझे हर तरह के सर, डिपेंड्स ऑन माय मूड, ऑनेस्टली ऐसा कुछ एक जॉनरा नहीं है, मुझे हर तरह का म्यूजिक बहुत पसंद आता है, मुझे कोई एक गाना अच्छा लगता है तो मैं उसको बहुत दिनों तक लूप पे सुनता भी रहता हूँ, और म्यूजिक मुझे लगता है इज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल आर्ट फॉर्म्स, और म्यूजिक में वो पावर है कि वो आपको ट्रांसपोर्ट कर देती है, आप कहीं और बैठे हैं लेकिन कहीं और ले जा सकती है, तो म्यूजिक से मेरा बहुत गहरा कनेक्ट है, आई लिसन टू अ लॉट ऑफ म्यूजिक डे इन डे आउट। एंड हाउ आर यू? सॉरी देयर्स टू मच नॉइज गाइस, आई एम गोना नीड एवरीवन टू प्लीज साइलेंस, साइलेंस, देयर इज अ लॉट ऑफ केओस हैपनिंग ऑन द साइड, थैंक यू, ओवर हियर, थैंक यू, सॉरी गाइस। हाँ, कौन पूछ रहा था? हाँ सर, सॉरी सर, प्लीज, व्हाट वर यू सेइंग? रियल लाइफ में ऐसा कोई इंसिडेंट रियल मैं एक ही बात बोल सकती हूँ कि रियल लाइफ में मैं ऐसी बेवफा लड़की नहीं हूँ, बट या आई थिंक इट्स सो फनी बिकॉज मोस्ट ऑफ द सिंगल्स आई प्ले दिस काइंड ऑफ कैरेक्टर हु यू नो डज दिस टू द गाय इन पछताओगे, आई डिड दैट टू विकी एंड इन दिस सॉन्ग आई हैव डन दिस टू हिम, बट नो इन रियल लाइफ आई डोंट डू दिस टू गाइज एट ऑल, बट या आई हैव फेस्ड बिट्रेयल इन माई लाइफ ऑफ कोर्स, बट thankfully nobody has chucked my car off a hill yet but raj nora hi neha desai from aztec you know jab gaane hote aise iconic gaane to usko lekar ek bahut memories hoti hai hamare bachpan ki khele aur jab recreations hota hai to ek debatable topic raha hai hamesha kisi ko pasand aata hai kisi ko nahi to what is your matlab personally aap kya take rakhte hain gaano ki recreation pe I just answered that. I think you came just now. No, it's okay, it's okay. But I think कुछ गाने होते हैं जो मैं उनको बता रहा था पहले, sorry, I'm going to repeat myself. कुछ गाने ऐसे होते हैं जो आप recreate कर सकते हैं with some new addition to it. As it is नहीं कर सकते हैं because there's a whole new generation now जिन्होंने ये music नहीं सुना है. तो उन तक पहुँचने के लिए I think कई बार recreation अच्छा भी रहता है. पर हर गाना आपको recreate नहीं करना चाहिए. कोई कुछ classics हैं जो untouched रहें, भले वो films हों या song या music हो, उनको टच नहीं करना चाहिए, आई बिलीव दैट, बट अगर अच्छी इंटेंट से किया जाए रिक्रिएशन तो इट्स आई डोंट माइंड इट। एंड जब आपने ये गाना सुना, मतलब जब रिक्रिएट होकर, तो आपका कैसा, और पहले वाले गाने को जब सुना था तो आपकी क्या पर्सनल? पहले वाला गाना मैं बहुत छोटा था जब मैंने सुना था, तो मुझे ऑफकोर्स याद है वो गाना, पर एकदम इतना अच्छे से याद नहीं था, पर जब मैंने ये सुना तो मुझे ही अच्छा लगा। एनीवेज आई एम अ बिग बी प्राक फैन, आई थिंक उनकी आवाज़ में बहुत जादू है, तो जब उनकी आवाज़ में ये गाना मैंने सुना था विद दिस न्यू रिक्रिएशन, तो मुझे काफ़ी काफ़ी अच्छा लगा था। राजकुमार सर, मेरा सवाल आपसे है कि ये सॉन्ग 1993 में बना हुआ था, सोनू निगम सर गाए थे और मूवी का नाम था बेवफा सनम, कहीं ना कहीं एक प्रेशर रहता है, आपके लिए कितना आसान और कितना मुश्किल रहा ये सॉन्ग करना? सर, फॉर मी इट वॉज लाइक एक्टिंग, जैसे हम सीन करते हैं, तो मेरे लिए तो एकदम वही प्रोसेस था, और थैंकफुली लिप सिंक नहीं था, तो मुझे तो जैसा मैं सीन में परफॉर्म करता हूँ वैसे ही करना था, सो इट वॉज़न्ट एनीथिंग डिफरेंट फॉर मी। सो आई थिंक अरविंदर खेरा जो हमारे डायरेक्टर हैं, बहुत ही टैलेंटेड डायरेक्टर हैं, उनको एग्जैक्टली एक क्लियर विजन था क्या चाहिए, उनको कितना शॉट चाहिए, कहाँ से कहाँ चलना है, हमको तो एज एन एक्टर जो डायरेक्टर बोलते हैं वो हम करते हैं। वी विल टेक वन लास्ट क्वेश्चन। ओके, माइक पास ऑन करो। नूरा जी, प्रभात फ्रॉम फिल्मी ज्ञान। माय क्वेश्चन टू यू इज दैट, जो ड्रीम मैन आपका होगा मतलब फ्यूचर में जो भी, तो क्या थ्री क्वालिटीज आप देखती हैं किसी में, क्या इंस्पायरिंग होता है आपके लिए? व्हाट आर द थ्री क्वालिटीज यू लुक इन अ मैन? क्वालिटीज आई एम आस्किंग अबाउट इन अ मैन। ओह, अ ड्रीम मैन। ड्रीम मैन एक्चुअली ऐसा होता है क्या, ड्रीम मैन? थ्री क्वालिटीज इन अ मैन, ही शुड बी लॉयल, he should be hardworking, and he should love me, definitely.
Okay. Thank you so much, Raj. Thank you, Nora. And thank you to everyone who came here. Thank you. And do watch Achha Sila Diya on T-Series' YouTube channel. And we'll take one last photo up with the team and then we'll exit. Okay. Yeah.